आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। हेलो गाइस, इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया आफ्टर फ्लाइंग फॉर 18 मिनट इन ए विंड ब्लोइंग 42 किलोमीटर पर आवर एट एन एंगल ऑफ 20 डिग्री साउथ ऑफ ईस्ट, एन एरोप्लेन pilot is over a town that is 55 kilometer due north of the starting point. What is the speed of the airplane relative to the air? ठीक है, तो relative to the air और wind हमें फाइंड करनी है। क्या हमें फाइंड करनी है? स्पीड ऑफ एरोप्लेन रिलेटिव टू विंड। ठीक है, और वेलोसिटी फाइंड करनी है। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल कोऑर्डिनेट एक्सेस ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये अपनी होगा कोऑर्डिनेट एक्सेस। ठीक है, पॉजिटिव वाई एक्सेस नॉर्थ को अपना रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, पॉजिटिव एक्स एक्सेस ईस्ट को, एंड ईस्ट के अपोजिट वेस्ट हो जाएगा, एंड नॉर्थ के अपोजिट साउथ हो जाएगा अपना। ठीक है, तो जो अपनी विंड है, विंड की डायरेक्शन क्या है? विंड ब्लोइंग 42 किलोमीटर पर आवर एट एन एंगल ऑफ 20 डिग्री साउथ ऑफ ईस्ट। ठीक है, तो ये मान लेते हैं स्टार्टिंग पॉइंट है। इससे साउथ ऑफ ईस्ट कितना एंगल? 20 डिग्री। तो ये डायरेक्शन होगी अपनी विंड की। ओके, और ये एंगल कितना बना रही है? 20 डिग्री का बना रही है। ओके, तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ? वेलोसिटी ऑफ विंड इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? 42 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, कॉस ऑफ 20 आई कैप माइनस साइन ऑफ 20 जे कैप। ओके, इसे सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा अपना? 39.46 आई कैप माइनस 14.36 जे कैप। ठीक है, एंड एन एयरप्लेन पायलट इज ओवर ए टाउन डेट इज 55 किलोमीटर ड्यू नॉर्थ ऑफ द स्टार्टिंग पॉइंट। ठीक है, तो ये स्टार्टिंग पॉइंट से चलना स्टार्ट हुआ, उसके बाद कहाँ पहुंच गया? 55 किलोमीटर दूर पहुंच गया अपने स्टार्टिंग पॉइंट से। मीन्स किस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है ये? नॉर्थ डायरेक्शन में। नॉर्थ डायरेक्शन के अलोंग यूनिट वेक्टर क्या है? जे कैप। तो इसकी वेलोसिटी वेक्टर को नॉर्थ डायरेक्शन के अलोंग कैसे लिखेंगे? मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा? 55 किलोमीटर अपना ट्रेवल कर रहा है कितने में? 18 मिनट में। फर्स्ट ऑफ ऑल आवर्स कितने हो जाएंगे 80 मिनट में? तो 18 डिवाइडेड बाई 60। ठीक है, तो वेलोसिटी ऑफ एरोप्लेन ये कितनी हो जाएगी अपनी? डिस्टेंस कितनी है? 55 किलोमीटर डिवाइडेड बाई 18 इंटू 60। ठीक है, और डायरेक्शन जे कैप। इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा अपना 183 जे कैप। ठीक है, हमें क्या फाइंड करना था? वेलोसिटी ऑफ एरोप्लेन विद रिस्पेक्ट टू विंड। तो ये क्या हो जाएगी अपनी? वेलोसिटी ऑफ एरोप्लेन विद रिस्पेक्ट टू विंड हो जाएगी अपनी वेलोसिटी ऑफ एरोप्लेन माइनस वेलोसिटी ऑफ विंड। ओके, यही तो हो जाएगी अपनी। तो वेलोसिटी ऑफ एयर कितनी है अपनी? एरोप्लेन कितनी है, सॉरी, 183 जे कैप। वेलोसिटी ऑफ विंड कितनी है वो भी फाइंड कर चुके हैं, कितनी? 39.46 आई कैप प्लस माइनस है, सॉरी, ये माइनस 14.36 जे कैप। ठीक है, तो ये इतना आ जाएगा अपना वेलोसिटी ऑफ एयर विद रिस्पेक्ट टू विंड माइनस 39.46 आई कैप, और ये हो जाएगा अपना प्लस कितना? 197.36 जे कैप। ठीक है, इसका मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर लेंगे तो वो आ जाएगा, ये आएगा अपना, इसका स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर रूट, मतलब मैग्नीट्यूड फाइंड करेंगे तो 39.46 का स्क्वायर 1521 के अप्रोक्स, प्लस इसका स्क्वायर आ जाएगा अपना 38,950। ठीक है, इन दोनों का स्क्वायर रूट हो जाएगा ऐड करके, स्क्वायर रूट ऑफ 40,471। ठीक है, इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा अपना अप्रोक्स 201 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, तो जो स्पीड होगी एरोप्लेन की विद रिस्पेक्ट टू विंड वो क्या होगी अपनी? 201 किलोमीटर पर आवर। ये आंसर हो जाता है। थैंक यू। क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT JEE मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।